हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल बिग इंग्लिश क्लासेस। ए वीडियो रे आम जानिबा B.Ed थर्ड सेमिस्टर जो रही लर्निंग असेसमेंट पेपर तार यूनिट 1 रे किछि इंपोर्टेंट क्वेश्चन मीनिंग ऑफ असेसमेंट एंड इट्स नेचर एंड फंक्शंस। बहुत इजीली ए नोट को प्रिपेयर कराई तो तुम्हें ताकू पढ़िले आराम से बुझी पारिबो। असेसमेंट इज द सिस्टमैटिक बेसिस फॉर मेकिंग इन्फरेंस अबाउट द लर्निंग एंड डेवलपमेंट ऑफ स्टूडेंट्स। एसेसमेंट माने मूल्य निर्धारण करवा एटा गोटे कौन अटे सिस्टमेटिक बेसिस अटे, प्रणाली अटे, सिस्टमेटिक बेसिस फॉर मेकिंग इन्फरेंस जहाँद्वारा आम अनुमान को लगे पारू अबाउट द लर्निंग शिक्षा संबंधी एवं उन्नति कौमानकर पिलामानकर स्टूडेंट्स। इट इज द प्रोसेस ऑफ डिफाइनिंग सिलेक्टिंग डिजाइनिंग कलेक्टिंग एनालाइजिंग इंटरप्रेटिंग एंड यूजिंग इन्फॉर्मेशन टू इनक्रीज स्टूडेंट्स लर्निंग एंड डेवलपमेंट। तो या द्वारा कौन हुए ना आम डिफाइन करिपारू ए प्रक्रिया माध्यम रे एवं सिलेक्ट करिपारू डिजाइन करिपारू कलेक्ट करिपारू एनालाइज करिपारू इंटरप्रेट करिपारू। इंटरप्रेट माने कोन व्याख्या करिबा एंड यूजिंग इन्फॉर्मेशन टू इनक्रीज स्टूडेंट्स लर्निंग एंड डेवलपमेंट कौन पाई ना पिला मानकर लर्निंग एवं डेवलपमेंट पाई। तार नेचर कौन रही असेसमेंट यूनाइट्स विथ द कोर्स ऑफ स्टडी एंड टीचिंग। असेसमेंट इज सेंट्रल टू एवरी स्कूल एंड क्लासरूम। Various techniques are organized and employed for assessment, that is to collect information. से तार फंक्शन कौन रही इम्प्रूव कॉग्निटिव एबिलिटी। इम्प्रूव कॉग्निटिव एबिलिटी मीन्स बोध शक्ति मेंटल एबिलिटी। देन सेकंड वन कौन एनहांस स्टूडेंट्स लर्निंग एंड मोटिवेशन। थर्ड वन कौन एनहांस सेल्फ एस्टीम मीन्स सम्मान करवा। फोर्थ कौन रही एनहांस स्टूडेंट्स एजुकेशन एंड सर्व टू इम्प्रूव टीचर इंस्ट्रक्शन टीचर उपदेश को पालन करवा इम्प्रूव करवा सेमानकर शिक्षा को सही प्रणाली रे। देन फीडबैक एंड रेस्पॉन्स। लास्ट वन कौन रही स्टूडेंट्स प्लेसमेंट इन द रिमेडियल कोर्स। स्टूडेंटर जो रही 10 त्रुटि ताको केमती आम प्लेसमेंट करें। सेमती तार कंक्लूजन आम कौन लिखा इट इज़ वेरी यूजफुल एंड पावरफुल टूल टू डिटेक्ट एंड एडमिनिस्टर। यह गोटे कौन अटे ना बहुत दरकारी एवं पावरफुल टूल अटे एलिमेंट अटे टू डिटेक्ट एंड एडमिनिस्ट्रेट जहाँ को डिटेक्ट करने एवं परिचालना करने एडमिनिस्टर करने। दिस हेल्प इन कीपिंग ए चेक ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ स्टूडेंट्स। इट इज़ ए डिफिकल्ट एंड चैलेंजिंग टास्क फॉर टीचर्स एंड स्टूडेंट्स। जदिओ असेसमेंट गोटे डिफिकल्ट टास्क बोथ टीचर और स्टूडेंट मान किंतु इट इज़ एन इफेक्टिव टूल टू फैसिलिटेट लर्निंग। किंतु यह गोटे कौन ना प्रभावी टूल अटे बा पावरफुल टूल अटे कौन करने ना लर्निंग को फैसिलिटेट करने माने सहज करने से भाई आम जा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिफाइन मेजरमेंट एंड इट्स नेचर। डिफाइन मेजरमेंट एंड इट्स नेचर। मेजरमेंट मेजरमेंट कौन एवं तार नेचर सब कौन रही आम जाना। मेजरमेंट माने कौन माप। जो आम मेजरमेंट वर्ड को यूज करूँ तार एक्चुअली डेफिनेशन आम कौन लिखा अकॉर्डिंग टू रॉज मेजरमेंट इज एन इम्पोर्टेंट फीचर ऑफ आवर डेली लाइफ फ्रॉम बर्थ टू डेथ। जन्म मृत्यु पर्यंत आम ये फीचर को सब बेले यूज करूँ। यहाँ गोटे इम्पोर्टेंट फीचर कौनटा मेजरमेंट टर्म अकॉर्डिंग टू एंथनी जे मेजरमेंट इज ए प्रोसीडियर फॉर असाइनिंग नंबर्स टू स्पेसिफाइड एट्रीब्यूट्स फॉर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए पर्सन इन ए मैनर दैट मेंटेन्स द रियल वर्ल्ड रिलेशनशिप एमंग पर्सन्स विथ रिगार्ड टू व्हाट इज बीइंग मेजर्ड। एटा कौन करे एजाइनिंग करे दृढ़ करे कौन ना स्पेसिफाइड एट्रीब्यूट्स मीन्स उपस्थित रही कौन ना तार कैरेक्टरिस्टिक्स तार जो सब प्रक्रिया बा तार जो कैरेक्टरिस्टिक्स सब रही कहार गोटे पर्सन इन ए मैनर को मैनर रे ना दैट मेंटेन्स द रियल वर्ल्ड रिलेशनशिप जोटा कि गोटे रियल वर्ल्ड रिलेशनशिप को संपर्क को मेंटेन करे एवं पर्सन्स विथ रिगार्ड लोक मान भितर कौन संबंध को नहीं कौन सम्मान को नहीं विथ रिगार्ड टू व्हाट इज बीइंग मेजर्ड कौटा मेजर्ड कराऊँ मेजरमेंट बोली कहवा। तो तेणु मेजरमेंट इज द रेकर्ड ऑफ परफॉर्मेंस और द इनफॉरमेशन व्हिच इज रिक्वायर्ड टू मेक जजमेंट। तो यहाँ गोटे कौन ना परफॉर्मेंस प्रदर्शन एवं और द इनफॉरमेशन बा सूचना हो पाए जोटा कि आम कौन करूँ रिकॉर्ड करूँ दरकार करूँ कौन जजमेंट करने। The set of number depends upon the nature of the characteristics being measured and upon the type of measurement instrument is used.
तो तार एग्जांपल आम कौन लिखिपर हाइट वेट इंटेलिजेंस एबिलिटीज ये सब जिनस को आम मेजर कर विभिन्न प्रकार दृष्टिकोण आम मेजर कर एग्जांपल लिखिदे पारिबा। देन जी आम कौन नेचर ऑफ मेजरमेंट मेजरमेंट नेचर सब कौन रही इट शुड बी क्वांटिटेटिव इन नेचर परिमाण सूचक। देन इट मस्ट बी प्रिसाइज एंड एक्यूरेट अबिकल डेटा जो कहूँ आम इंस्ट्रूमेंट जो इंस्ट्रूमेंट यूज करूँ से प्रिसाइज एवं एक्यूरेट। इट मस्ट बी रिलायबल एटा कौन अटे रिलायबल अटे रिलायबल माने कौन भरोसायोग्य ठीक सठिक। इट मस्ट बी वैलिड एटा सठिक। इट मस्ट बी ऑब्जेक्टिव इन नेचर आवर नेचर कौन ना ऑब्जेक्टिव इट मस्ट बी ऑब्जेक्टिव इन नेचर एटा केबे भी सब्जेक्टिव नुहे मेजरमेंटा। देन क्वेश्चन नंबर 3 व्हाट डू यू मीन बाय टेस्ट एंड एग्जामिनेशन एवं ए टेस्ट एग्जामिनेशन भितर कौन डिफरेंस रही। ए टेस्ट इज अ सीरीज ऑफ क्वेश्चंस और प्रॉब्लम्स दैट इज यूज्ड टू डिटरमाइन ए पर्सन्स एबिलिटी और अंडरस्टैंडिंग ऑफ समथिंग किस जिनस को आम कौन करवा अंडरस्टैंड करवा बा डिटरमाइन करवा को आम कौन कहू टेस्ट बोली कहू। मोर जनरली टेस्ट रिफर्स टू ए ट्रायल टेस्ट कौन रिफर करे टू ए ट्रायल एक्सपेरिमेंट और एग्जामिनेशन दैट इज डिजाइन टू डिटरमाइन द क्वालिटीज और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ समवन और समथिंग। एटा कौन करे ना डिटरमाइन करे मूल्य निर्धारण करे बा निर्धारण करे कौन ना कैरेक्टरिस्टिक क्वालिटी डिटरमाइन द क्वालिटीज और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ समवन कहार भी होता पारे बा कौन जिनस भी पारे ताको आम कौन कहवा टेस्ट कहवा। बट इन एजुकेशन अकॉर्डिंग टू एल.जे. टर्नबेक टेस्ट इज अ सिस्टमेटिक प्रोसीडियर एटा गोटे कौन प्रणाली बा पद्धति फॉर ऑब्जर्विंग ऑब्जर्व करने कहार कौन एंड डेस्क्राइबिंग ऑब्जर्व करने एवं डेस्क्राइब करने वर्णना करने वन और मोर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए पर्सन विथ द एड ऑफ आइदर ए न्यूमेरिकल स्केल और कैटेगरी सिस्टम ताको आम न्यूमेरिकल स्केल रे ताको मेजर कर परिबा बा दर्शाई परिबा बा कैटेगरी सिस्टम रे आम ताको कोन कर परिबा टेस्ट को एक्सप्रेस कर परिबा। तो टेस्ट रो नेचर सब कोन रही द टेस्ट शुड बी रिलायबल टेस्ट सब सठिक होबा दरकार। द टेस्ट शुड बी वैलिड इट शुड बी ऑब्जेक्टिव इट मस्ट बी अकम्प्लिश विथ नॉर्म्स इट शुड नॉट बी एक्सपेंसिव less time consuming must produce results and its implementation it should be feasible एटा कौन हवा दरकार feasible हवा दरकार feasible माने कौन साध्य बा आम कौन कहि परिबा संभव हो परिबा दरकार feasible must have मीन्स तार गोटे क्लारिटी थवा दरकार must have educational values एवं तार गोटे शिक्षागत बा तार गोटे values थवा दरकार तेबे ताको आम कौन कहि परिबा टेस्ट नेचर बोली कहि परिबा। एग्जामिनेशन क्या कहवा आम टेस्ट और एग्जामिनेशन भीतर फरक कौन आम तापर जानिबा। एग्जामिनेशन जो टर्मटा इज यूज्ड इन स्कूल्स टू फाइंड आउट द ग्रोथ ऑफ स्टूडेंट पिलार ग्रोथ इन टर्म्स ऑफ देयर स्कॉलास्टिक अचीवमेंट कौन पाई ना तार जो विद्या बा तार एजुकेशन जो ज्ञान कला से ताकू नहीं कि कौन सफलता से पाइला ताकू जानिबा पई आम तार ग्रोथ को जानिबा पई ए एग्जामिनेशन करथाउ। द मोस्ट इंपोर्टेंट फंक्शन ऑफ ए बोर्ड और ए काउंसिल और ए यूनिवर्सिटी इन इंडिया इज टू होल्ड एग्जामिनेशन। तो सब बड़ कार्य कौन गोटे यूनिवर्सिटी हो बा स्कूल हो कौन तार इंपोर्टेंट फंक्शन एग्जाम करवा एन एग्जामिनेशन इज अ फॉर्मल टेस्ट तेणु एग्जामिनेशन कौन गोटे फॉर्मल टेस्ट अटे ऑफ ए पर्सन नॉलेज और प्रोफिशिएंसी तार ज्ञानर किंबा तार पारदर्शितार प्रोफिशिएंसी माने कौन पारदर्शिता इन ए सब्जेक्ट और स्किल जेकोसी गोटे निर्दिष्ट विषय वस्तु को नहीं पारे बा कौन स्किल को नहीं पारे। तो एग्जामिनेशन टाइप कौन आम जाना पीरियडिक टेस्ट बा यूनिट टेस्ट हाफ ईयरली एग्जामिनेशन एंड एनुअल एग्जामिनेशन ताको आम 3टा टाइप लिखिपर। देन एग्जाम भार्सेस टेस्ट एग्जाम और टेस्ट भितर डिफरेंस कौन द डिफरेंस बिटवीन एग्जाम एंड टेस्ट इज मोस्टली इन द यूसेज ऑफ द टर्म्स टेस्ट एंड एग्जाम आर मोस्ट ऑफ द टाइम यूज्ड इन सिनोनिमस। तो टेस्ट और एग्जाम पाखापाखि समान दैट इज नॉट कंप्लीटली रॉन्ग एज इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन फील्ड टेस्ट और एग्जाम टर्म डिफरेंट नुह is a series of questions that measures the knowledge of a student on a particular lesson। उभय तक कौन जिनस को फोकस करती कौन जिनस टर्म को इंटरप्रेट करती ना क्वेश्चनिंग करवा एवं नॉलेज को मेजर करवा कहार गोटे स्टूडेंटर जेकोसी गोटे पार्टिकुलर लेसन हो पारे जेकोसी गोटे पार्टिकुलर स्किल को नहीं पारे। एग्जाम इज ए मोर फॉर्मल फॉर्म और टेस्ट दैट मेजर्स द नॉलेज ऑफ ए स्टूडेंट ऑन ए नंबर ऑफ लेसन्स। एग्जामटा गोटे कौन फॉर्मल फॉर्म रे ताको आम धरी परिबा एवं जहाँ मेजर करे नॉलेज को गोटे स्टूडेंटर ऑन ए नंबर ऑफ लेसन्स विभिन्न प्रकार लेसन्स को नहीं
जेकोसी स्पेसिफिक टॉपिक बा पर्टिकुलर टॉपिक रे विभिन्न प्रकार लेसन्स को लेकिन से तार स्टूडेंट नॉलेज को मेजर करि पारे ताको आमे एग्जाम बोली कहबा बा टेस्ट बोली कहबा ए होची एग्जाम आउ टेस्ट डिफरेंस एतिका मन रखिया दरकार जे एग्जाम आउ टेस्ट आर कॉम्प्लीमेंटरी टू इच अदर बिकॉज दे आर यूज्ड एज सिनोनिम प्रतिशब्द भाषा माने दुई जन जाकर अर्थ तांकर समान एथिला ए तीनटे क्वेश्चन रो इंपोर्टेंट आंसर बा हमर इंपोर्टेंट क्वेश्चन तो नेक्स्ट वीडियो रे हम देखिबा तार आउ जो फर्स्ट यूनिट रहला इंपोर्टेंट क्वेश्चन ता विषय में डिस्कस करबा ब्रीफली थैंक यू थैंक्स फॉर वाचिंग।